पाकिस्तान में तो जैसे ही पेट्रोल की प्राइसेस नीचे आई हैं तो लोग निकल पड़े I-8 के मशहूर खाबे की सजी पे। तो बस हमने भी किधर घर बैठना था, हमने भी सोचा कि बाइक निकालें और निकलें और जाके मज़े मज़े का खाना खाएं। लेकिन जैसे ही हम वहाँ पहुँचे तो इतना ज़्यादा रश देख के हम भी परेशान हो गए कि यहाँ पे सिर्फ पिंडी इस्लामाबाद के नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान के लोग आए हुए थे। और बस फिर हमने उधर का ऑर्डर कर लिया मशहूर प्लेटर, और जब हमने खाना स्टार्ट किया तो बस फिर हमने हाथ नहीं रोका।